तो गाइस वेलकम बैक इन माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज मैंने लैम्बोर्गिनी है जो हमारे फ्री फायर में, उसकी स्किन ले ली है। तो मैं आपको आज दिखाऊंगा, घुमा फिराऊंगा। गाइस गोल्डन कलर की स्किन गाइस मैंने कैसे ली, 900 डायमंड की आती है वो स्किन, और मैंने कैसे ले ली गाइस, वो भी एक डायमंड में 900 डायमंड की स्किन। ये देख सकते हो इसका लुक, रुको दिखा देता हूँ गाइस। क्या लुक है गाइस, क्या गाइस 99+ हो रहा है गाइस। चलो गाइस क्या ही तो लुक है। 2 मिनट गाइस, ये क्या हो गया। चलो इधर आ चुके हैं हम। लैम्बोर्गिनी, अपनी लैम्बोर्गिनी कहाँ गए हो भाई ओए। गाइस मैंने कैसे लिए आपको बता दूंगा। उसके लिए आपको लाइक और सब्सक्राइब करना पड़ेगा। मेरे 3 घंटे आप लाइक कर देना गाइस और सब्सक्राइब कर देना। हमारे 20 सब्सक्राइबर हो चुके हैं गाइस। मैं बहुत छोटा यूट्यूबर हूँ, मेरे 20 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। अगला टारगेट रहेगा गाइस हमारा 50 सब्सक्राइबर का, तो गाइस कर देना गाइस प्लीज़। गाइस बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में, कितने वीडियो वेस्ट हो जाते तब पूरा एडिटिंग करने का होता है गाइस, प्लीज़ कर देना। और हाँ गाइस, ये स्किन मैंने कैसे ख़रीदी वो आपको जानना है, सब्सक्राइब कर दो पहले। तो गाइस एक इवेंट आया था डायमंड का, गाइस लैग मार रहे। एक इवेंट आया था, अभी भी होगा शायद से, जल्दी अभी चेक करो। एक इवेंट है डायमंड का जिसमें से हम स्पिन करते हैं तो एक डायमंड या 99% डिस्काउंट उतना मिलता है। तो गाइस मेरा ये आईडी में 2 डायमंड था गाइस। आप सोच आप मतलब यार क्या बोलूँ, आप विश्वास नहीं करोगे, मुझे 1 डायमंड में गाइस एक गाड़ी की स्किन मिल गई गाइस। चलो गाइस मैं आपको वो इवेंट बता देता हूँ पहले। आ जाओ इवेंट में चलते हैं गाइस। 1 डायमंड में 900 डायमंड की गाड़ी की स्किन मिल गई। मतलब क्या है गाइस, आपको अभी भी एडिटिंग लग रहा होगा, लेकिन एडिटिंग नहीं किया मैंने गाइस। वो कहाँ इवेंट गिल्ड में कहाँ जा रहा हूँ मैं भाई, ये FFC में इधर ही होगा इवेंट गाइस। ये पहले बक्से खोल देते, परमानेंट नहीं निकलेगी, गाइस, पता होता है हमको। बस 2 मिनट इधर हो सकती है। देखो गाइस ये रही इवेंट, इसमें से मुझे ये 1 डायमंड में निकली गाइस। मतलब क्या है, मेरा लक था गाइस उस टाइम पे। गैस मेरे पास 2 ही डायमंड थे गैस। देखो ये 1 डायमंड का स्पिन हो चुका है मेरा। ऑल आइटम्स में दिखा देता हूँ गैस कितने आइटम हैं। तो गैस आइटम मिल गई, कार की स्किन मिल गई। एक कार की स्किन का नाम है स्मूथ राइड। तो गैस ये मुझे निकल गई है गैस। तो गैस 1 डायमंड बचा है मेरे पास। तो गैस लाइक कर देना गैस। गुड बाय।